एलजी के सीआरटी टीवी में यानी जैसे फेल्ट्रॉन हुए या और नॉर्मल टीवी में जहाँ पे ये एक आईसी लगती है जो कि साउंड की इक्वलाइजेशन का काम करता है और उसका नंबर है TDA 9859। और ये आईसी मिलने में काफ़ी प्रॉब्लम भी हो जाती है कभी कभी, या हमको फॉल्ट टेस्ट आउट करने में भी प्रॉब्लम होती है। तो उसके लिए हमने एक सॉल्यूशन निकाला है जो कि अभी आपको आगे वीडियो में मिल जाएगा। और उस फॉल्ट को आप यानी ट्रेस आउट भी कर सकते हैं और डायरेक्ट इस मेथड से आप इसके साउंड को डायरेक्ट भी जो है आप कर सकते हैं। अगर आपको आईसी मिलने में कोई दिक्कत है या नहीं मिल पा रही है, या आपको फॉल्ट की ट्रेस आउट करनी है कि फॉल्ट हमारा ऑडियो आउटपुट में है या प्रोसेसर में है, तो दोनों को क्लियर करने का मैंने जो एक शॉर्टकट ऑप्शन दिया है वो आपको आगे वीडियो में मिल जाएगा। और कुछ डायग्राम भी जो है आपको इसमें दे रहे हैं। इस ट्रिक से क्या है कि आपका ये फॉल्ट जो है आसानी से ट्रेस आउट हो जाएगा। यानी अगर आपके सामने जो है अगर आईसी नहीं है या कस्टमर को जल्दी में देना है तो आप इस आईसी को निकालिए और तत्काल जैसा मेथड मैंने बताया है आगे उसी मेथड को अपनाइए। और अगर आईसी मिलती है तो भी आप वहाँ पे नया लगा सकते हैं, अगर नहीं हो तो इसी कंडीशन में आप दे सकते हैं। इसमें क्या है कि ऑडियो डायरेक्ट आपका रहेगा। आवाज़ कम ज़्यादा करने के लिए सेटअप बॉक्स के रिमोट से ही आप उसके वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हैं। और भी जो इसके सलूशन है यानी ऑडियो आउटपुट का एलजी का, वो भी हम आपको इसके वीडियो एक अलग से देंगे जिसमें ऑडियो आउटपुट के बारे में बताएंगे जो कि खासकर एलजी के कुछ आईसी में आते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो थैंक यू दोस्तों और देखते रहिए। यहाँ पे आपको दिखा दें, ये देखिए दोनों वायर जो ग्रीन कलर के वायर हैं दोनों, यहाँ पे आप देखिए ऑडियो और प्रोसेसर को डायरेक्ट यहाँ पे किया गया है क्योंकि इस कंडीशन में ये आईसी फॉल्ट है। तो ये मेथड आप भी अपना सकते हैं और काम को फास्ट कर सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों। आप लोग यहाँ पेट अडॉप्ट करने आए हैं, राइट? जी नहीं, दरअसल हम लोग सीआईडी से हैं, आपसे कुछ सवाल करने आए हैं ज़ुलू ग्रामर ब्रीड के डॉग के बारे में। ज़ुलू क्या है? ये तो